बाड़ीर शाग ना शाग को शाल पत्र भल भाव धोई घोड़ेଇବା। पाँच छटी शालपत्र घोड़ाइला दारे कि काठिरे आम गुंथिदेवा। तापरे निआ अंगार भल भाव पति देवा। पांच रु 7 मिनिट पर अंगार पतुआ काढ़ी नवा। पत्र रु काढ़ी गोटे पात्र रखिबा। एथिरे आमे छोट प्याज नहीं आप चाहिए बड़ प्याज फाड़े नहीं पारे। सुखिला लंका गोटे काटिकी देवे। रसुण 4-5टा कली भल भाव छेची देवे। स्वाद अनुसार लुण देवे। सोरिष तेल अल्प टिके देवे। एबे यहाँ को भल भाव चकटी देवे।
ଏବେ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହେଇଗଲା ସ୍ୱାଦିଷ୍ଟ ଶାଗ ପତୁଆ।